कोकोवन गैस और बीएफ गैस वहाँ पे मिक्स हुआ और स्टोर से आया, फिर आकर के सूअर से गया। 1100 डिग्री हो गया। 28 सूअर है ना यहाँ पे। हाँ, तो सूअर से गैस गया, टेम्परेचर मेंटेन हो गया, मिलाया ऊपर चले जाओगे ना। आपको बताएंगे फिर हम वहाँ जाकर कराएंगे। यहाँ आप 3 चीज़ देखें, सूअर देखें और मैंने सब देखें, एक और पाइप है